हेलो दोस्त, ये फोर्ड गाड़ी है। जैसे हम देख रहे हैं कि इंजन ऑयल चेंज सुन का लाइट आ रहा है। इसको हमको रीसेट करना है। ऑयल चेंज करने के बाद भी ये लाइट नहीं जाता है, तो इसको लाइट को ख़त्म करने के लिए हमको यहाँ पे 3 बटन दिया है डिस्प्ले में, आप देख सकते हैं, इंफॉर्मेशन का, सेटअप का और रीसेट का। तो हम यहाँ से पहले रीसेट का बटन दबाएंगे। ये रीसेट का बटन दबाएंगे तो ये लाइट ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद सेटअप में जाएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन देगा, ये आ रहा है रीसेट ऑयल, ये जोन सेटिंग का आया, ये कैलिब्रेशन सेटिंग, होल्ड टू रिसेट। इसको आप होल्ड करके रखेंगे, ये 100% आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप उसको रिसेट कर सकते हैं। इसी तरीके से आप मेरे यूट्यूब चैनल को देखते रहें, और आगे की जानकारी के लिए आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।